मारण की बात करे तेरे यार के औकात बार रे छोरा राव साहब के मजाक थोड़ी है रे छोड़ सा भी मारे बेटा हाथ लावेगा साला पछतावेगा ना सुखी पावेगा सुन कान बोल गए ओ गुलामी ना होवे देख किसे साड़े की सुन तेरे यार राव साहब के ओ तेरे शहर महल का बजे